वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ जी आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ जी। शाम के बज रहे 6 तो मैं अभी आया हूँ बाहर। सुबह से बाहर नहीं निकला अभी तक क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है। मैं आपको दिखाता हूँ अभी भी बाहर का मौसम के माहौल कैसा है बाहर का। देख सकते हैं जी मेरे पीछे मौसम कैसा है। इतनी मिट्टी और गर्दा हवा चल रही है, उसमें मिट्टी मिट्टी है पूरी। आंखें नहीं खुल रही हैं, इतनी बुरी हालत। और गर्मी इतनी ज़्यादा है, इतनी गर्म हवा आ रही है जैसे तंदूर कहीं जला होता है ना, तंदूर की गर्म हवा आती है ना बाहर, तो वैसे हवा आ रही है बाहर। अभी मैं जा रहा हूँ दुकान पे जी, रात के लिए कोई सब्ज़ी वगैरह बनाने के लिए। तो आपको यहाँ की दुकानें भी दिखाता हूँ कैसी। तो शॉप से जी लेके आया हूँ सब्ज़ी, लाकी वगैरह लेके आया हूँ। तो अभी जा रहा हूँ रूम में वापस। तो हवा इतनी तेज़ चल रही है कि शायद मेरी आवाज़ भी क्लियर आ रही है कि नहीं आ रही। ये मेरे पीछे जो आपको एरिया दिख रहा है ना पहाड़, ये जबल ओद का पहाड़ है, मदीना का जबल ओद का पहाड़। तो अपने एरिया का भी बताइए कैसा है मौसम। गर्मी है, मौसम नॉर्मल है, कैसा है? मदीना में तो बहुत ज़्यादा गर्मी है जी। दोस्तों रात के बज रहे 10:30। तो अभी खाना वाना खा के बाहर आए हैं। तो कुछ इस तरह का व्यू है जी बाहर का, मदीने का जी। वायरा, इस जगह का नाम है वायरा। तो आगे भी मैं आपको व्यू दिखाता हूँ जी रात के, थोड़े टहलना। ये देखिए जी, ये देखिए जी, ये इस तरह की मार्केट है पीछे पूरी, ये दुकानें वगैरह हैं। देखिए जी यहाँ पे ये चौक है क्रॉसिंग का। इतनी ज़्यादा ट्रैफिक है ये, हालांकि कोई मेन रोड नहीं है, ये गली की रोड है। ये देखिए इस तरफ से मैं आया हूँ। ये देखिए रात को ना काफ़ी खूबसूरत मौसम भी अच्छा होता है और काफ़ी खूबसूरती होती है लाइट की वजह से। ये देखिए जी वो सामने रही, ये सामने रही जी जो एयरपोर्ट रोड जा रही है ना, ये वाली। तो आगे भी आपको दिखाते हैं। एक छोटी सी दुकान है यहाँ पे भी काफ़ी। ये देखिए इस पे लिखा हुआ है शारा सालम बिन, पता नहीं क्या लिखा हुआ है इसके ऊपर, समझ नहीं आ रही। कुछ इस तरह का व्यू जी। एक छोटी सी दुकान है यहाँ पे। तो इसके आगे ना नीचे पूरी गाड़ियाँ वाड़ियाँ खड़ी हैं, देखो ट्राले वगैरह। ये देखिए ये सऊदी इलेक्ट्रिसिटी कंपनी का जो शिरका है ना, यहाँ पे शिरका जो कंपनी है, यहाँ बिजली बनती है। ये देखिए अभी चालू है, चल रहा है। ये देखिए कुछ इस तरह का व्यू है जी। यहाँ से भी गाड़ी आ रही है, क्रॉस करने में भी डर लगता है जी, क्या करें। तो इस तरफ सामने आ गया जी जबल ओद, जो सामने काला पहाड़ दिख रहा है ना, ये आ गया जबल ओद। तो मेरे पीछे वाली साइड ना इस तरफ एयरपोर्ट है मदीना का। काफ़ी खूबसूरत व्यू होता है रात को जी माशाअल्लाह। तो अभी वापस जा रहे हैं, वैसे खाना खा के टहलने के लिए आए थे 10-15 कदम, बस चल लिया तो वापस। ये देखिए आगे ना, आगे पूरी मार्केट है यहाँ पे, ये देखिए। तो आज के व्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।